सांस लेने में दिक्कत हो रही है। चेस्ट हैवी लगता है और थोड़ी सी चलने में भी थकान। इसका सोल्यूशन आयुर्वेदा में छुपा है। सुबह खाली पेट सिर्फ 5 मिनट अनुलोम विलोम करें, फिर 2 मिनट भस्त्रिका प्राणायाम। रोज तुलसी और शहद का सेवन करें और ठंडी चीजों से दूर रहें। रात को सोने से पहले हल्दी वाला गर्म दूध आपकी सांसों को मजबूत बनाता है। याद रखिए, सांस सिर्फ जीने का जरिया नहीं बल्कि सेहत की पहचान है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे ही नेचुरल हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।